ये दादी और बंदर दूर दूर से बर्फ को लाते हैं। फिर दादी और बंदर दोनों एक आइस हेलीकॉप्टर को बनाने लगते हैं। अब धीरे धीरे आइस हेलीकॉप्टर बन जाता है और दादी और बंदर दोनों हेलीकॉप्टर में बैठ जाते हैं और शहर में जाने लगते हैं। फिर दादी अपने हेलीकॉप्टर में लोगों को बैठाती है, लोगों को शहर घुमाती है। फिर दादी लोगों को शहर घुमाकर उतार देती है। दादी और बंदर मजे से बर्गर खाते हैं, लेकिन तभी एक हरामी भालू आता है और हेलीकॉप्टर में आग लगा देता है। और बंदर ये सब देखकर रोने लगता है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।